सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल द व्हील पाना। आज मैं आपके लिए सैम्पल पीस लाया हूँ। ये है डिस्पैच जो कि टोटली वॉर्न आउट हो चुका है, आप देख सकते हैं। ठीक है जी। और ये है एक जेन्युइन डिस्पैच, Hyundai का डिस्पैच जो है जेन्युइन डिस्पैच आता है। इसका मटेरियल और इसके मटेरियल में देखिए कितना फ़र्क है। टोटली वॉर्न आउट हो चुका है। एक जो विस्लिंग की साउंड आती है ना आपको गाड़ी ब्रेकिंग लेते टाइम, तो वो आती है इसकी वजह से। आई एम सॉरी फॉर माई डर्टी हैंड्स बट दीज आर वर्किंग हैंड्स। तो ये ऐसे ही दिखेंगे भाई। ये जो है ये जो पत्ती आप कह सकते हो, ये जब आपके डिस्क रोटर पे टच होती है तो एक विस्लिंग का साउंड आता है। सो इट इज़ एन इंडिकेशन दैट यू नीड टू चेक योर डिस्पैच एंड गेट इट चेंज एज सून एज पॉसिबल। वो कोई भी डिस्पैच होगा उसमें आएगी एक साइड में, ये देखिए इसमें भी लगी है। तो व्हेन इट गेट्स वॉर्न आउट टिल हेयर दिस साइड, तो वो आपको विस्लिंग साउंड आएगा एंड इट्स टाइम टू गेट योर डिस्पैच चेंज। और इसका बहुत ध्यान रखिए, अदरवाइज ये बहुत ही सीरियस इशू भी बन सकता है। सो थैंक यू, टेक केयर ऑफ योर कार, लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर योर ओन यूट्यूब चैनल द व्हील पाना।